क्लास 12 बायोलॉजी क्वेश्चन सम फैमिलीज ऑफ एंजियोस्पर्म। तो एंजियोस्पर्म में डाइवर्स है वाइड स्प्रेड मेंबर ऑफ किंगडम प्लांटिया। तो फ्लावर ऑफर लार्ज नंबर ऑफ कैरेक्टर विच कॉन्स्टेंट एंड दिस इज यूज ऑफ ग्रुपिंग एंजियोस्पर्म एंड डिफरेंट फैमिलीज में बिलोंग करते हैं। तो शो ऑर्गेनाइजेशन पार्ट्स ऑफ फ्लावर के हैं। तो फैबेसी पी प्लांट में आते हैं, इंक्लूड्स ऑल पल्सेस दाल। और मालवेसी चाइना रोज फैमिली है, लिलीसी लिली फैमिली है। और पोआसियो ग्रास फैमिली इंक्लूड्स सिरेरल्स जो कि एक फैमिली से बिलोंग करती है। सो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब माय वीडियो। तो ये जो है एंजियोस्पर्म जो है फैमिली से बिलोंग करती है, तो ये उसके नेम्स है। और ये है 2 डाइकोट एंड 2 ऑफ द मोनोकॉट में डिवाइड्स है, तो फैमिली है। सो प्लीज़ लाइक एंड शेयर एंड सब्सक्राइब।